हेलो एवरीवन, आप देख सकते हैं मेरा पीसी में गेम चल रहा है और पीसी पे चल रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा रनिंग पीसी से रैम निकालने से क्या होता है। चलिए वीडियो को टेस्ट करें। कवर रिमूव कर दिया है। अब देख सकते हैं गेम चल रहा है। यह है रैम। साउंड निकला, कुछ तो साउंड निकला है। देख सकते हैं अभी भी पीसी चल रहा है। गेम स्टार्ट हो गया है लेकिन पावर ऑफ नहीं हुआ। आपको अभी क्या करना है, पावर को प्रेस करना है।